एक सुंदर जंगल में दो चिड़िया और एक हिरन निवास करते थे। वे सभी मित्रता से रहते थे और हर दिन अपने समय के आनंद लेते थे। एक दिन जंगल में अचानक एक जाल डाला गया। चिड़िया और हिरन दोनों डर गए। वे मिलकर सोचे कि कैसे इस जाल से बचा जा सकता है। हिरन ने सोचा कि वो उच्चतम स्थान से गुजरकर जाल को काट सकता है, और चिड़िया ने सोचा कि वो एक साथ काम कर सकती है और हिरन की मदद कर सकती है। चिड़िया हिरन को जाल काटने के लिए संदेश भेजी, और हिरन ने वह संदेश पाकर उच्चतम स्थान से जाल काट दिया। इस तरह साथ मिलकर उन्होंने एक दूसरे की मदद की और अपनी सोच और समझदारी से प्रदर्शन किया।